Excuse me, can I have one cappuccino for me? और जुनेद माचा। माचो कह रहा है वो, तो अंडरवेयर पहन के नहीं आया क्या? अंडरवेयर पहना का माचो तेरे लिए अंडरवेयर क्यों खरीद रहा हो? अब अंडरवेयर खरीद देख ले भाई। यार इसलिए अंडरवेयर पहन Guys, रखा है guys, guys, matcha is just coffee. कॉफी है क्या? कॉफी की बात कर रहा है तू भी अंडरवेयर पे आ गया। लगवा ले। So one cappuccino, one matcha अंडरवेयर का नहीं और पता? टोसिफ। भाई तू क्या लेगा? लाटे ले ले, बहुत बढ़िया होती है। लाते तो भाई वैभव इसके काम है लाते खाने वाले। क्यों? तू हरकतें हैं तेरी लाते खाने वाली, उससे मैंने कौन सा कर्जा ले लिया? लेकिन हरकतें तेरी है ना लाते खाने वाली। तो guys, खाने वाली guys, हरकतें guys. भाई इसकी भी है, घुसे खाने वाली हरकतें इसकी Guys, घुसे के लगवाओ। लाटे भी कॉफी होती है यार। अच्छा यार कैसी बातें करो? अबे यार कोई नहीं, लगवा ले, तीन कॉफी लगवा। इतना नहीं पता कॉफी होती है वो। तो बेसिक है, तुझे भी तो पता होना आप कर चाहिए दो, था। आप कर दो, आप कर दो, कर दो। Guys, कर दो। वैसे है कितने की? 700 की। 700 की तीन तो यार बहुत 100 रुपए की। गाइस गाइस 700 रुपए की एक है और बहुत सस्ती और अफोर्डेबल है। जहाँ से मैं पीता हूँ ना वहाँ 1500 रुपए की एक मिलती है। मतलब मेरे को ना मना है कैफीन, तो मैं तो अभी मतलब अवॉइड करूंगा इसको। ये तो लेगा है। मेरा जी खराब हो रहा है मेरा यार। मैं चिकन जी पी लूंगा बाहर जाके 10 बजे, ठीक है? मैं लगवा, अपने लिए लगवा। पानी मेरे लिए तो बस पानी है। पानी कर दो। Which type of water, sir? One alkaline water. ये कौन सा पानी है? Guys, alkaline water good for health. अच्छा रहता है। कितनी कितने की का है? है? 200 रुपए के। दो। मतलब अभी पानी भी नहीं पी रहा मैं, मतलब वाटर बहुत है मेरी बॉडी में। 70% होना चाहिए, मेरी में 90% हुआ पड़ा है, तो वो मुझे कम करना है पहले। मैं भी घर से पी कर आया था यार। मैं नहीं, प्यास नहीं लग- इसी लग रही थी, यही मांग रहा पानी। तू अपने लिए ले ले वो हाँ। कैपुचिनो, बस हम बाहर खड़े हैं, ठीक है ना? लेके आ। हद होती है यार, 100 रुपए की कॉफी। 300 डाल के मशीन आएगी पूरी कॉफी की। भाई 200 रुपए का आधा लीटर पानी यार, 20 रुपए में 20 लीटर पानी आता है, पूरा वही मोहल्ला कह रहा हूँ। पिएगा।